जिमी, फ्रिज में आइसक्रीम है, खाने चलते हैं। Okay. बाहर कोई नहीं है, चलो धीरे धीरे चलो, मम्मी पापा उठ जाएंगे। अबे करमजली, सबको उठाएगी क्या? किसी ने नहीं देखा, बिल्कुल चुप। चलो दरवाजा खोलो। मर गए, बोला था ना रात को आइसक्रीम नहीं खानी। अब खड़े रहो यहीं पर। हाँ? मिस्टर देव, यस, आपका आइसक्रीम का डब्बा है।